दोस्तों, हर व्यक्ति के जीवन में उसका नाम बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है। हम लोग बचपन से उस व्यक्ति को उसी नाम से पुकारते हैं और उस नाम के पहले अक्षर से हम लोग उस व्यक्ति के भविष्य बता सकते हैं, उसके लव लाइफ, उसके कैरियर, उसके बिहेवियर के बारे में हम लोग बता सकते हैं बहुत आसानी से। हाय गाइस, व्हाट्सअप, दिस शुभदीप भट्टाचार्य और शुभो टीवी। आज मैं आपको बताऊंगा जिन लोगों का नाम के अक्षर से शुरू होता है उनका लव लाइफ, कैरियर और उनका पर्सनैलिटी के बारे में। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे क्या होगा, मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसका फ्री नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। और लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, व्यक्ति का नाम कैसा होना चाहिए और कैसा नहीं होना चाहिए, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना चुका। आप लोग आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। कैटरीना, करिश्मा, करीना, के, कैलाश खेर, करण जौहर। दोस्तों, आप शायद इन नामों से बहुत ज़्यादा परिचित होंगे। इन नामों का शुरुआत भी के अक्षर से हुआ है। ये लोग बहुत ही ज़्यादा खास है हमारी फिल्म इंडस्ट्री में। इन लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत से अपना नाम कमाया है। तो आज मैं बताऊंगा जिन लोगों का नाम के अक्षर से शुरू होता है उनका लव लाइफ, कैरियर और पर्सनैलिटी के बारे में। अगर आप के अक्षर को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा बहुत ही ओपन वर्ड है और दूसरा ये बहुत ही सीधा है। इसका पहला अक्षर आप देखेंगे तो बहुत ही सीधा है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है ये वर्ड। और ये वर्ड अंक 34 के माध्यम से नंबर 2 को रिप्रेजेंट करता है। तो जिन लोगों का नाम केक से शुरू होता है ये लोग बहुत ही सुंदर, स्मार्ट, आकर्षण और इनका आंखें बहुत ही सुंदर होता है। इन लोगों के अंदर टैलेंट की कोई भी कमी नहीं होती, लेकिन इन लोगों को खुद का टैलेंट ढूंढने में थोड़ा समय लगता है। अगर एक बार ढूंढ लिया तो उनको कोई नहीं रोक सकता। ये लोग बहुत ही नीडर होते हैं, साहसी होते हैं। इन लोगों को पार्टी करना बहुत ज़्यादा पसंद है, कह लीजिए पार्टी एलिमेंट। ये लोग दोस्तों के साथ समय बिताना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इनके पास रिश्तों की अहमियत बहुत ज़्यादा है। ये लोग प्यार से ज़्यादा परिवार को ज़्यादा समय देते हैं। ये लोग कभी जिम्मेदारी से नहीं भगते। ये लोग बहुत ही गुस्से वाला है, इनको जल्दी से गुस्सा आ जाता है और कभी कभी गुस्से पर कंट्रोल भी नहीं रहता। जब इनको गुस्सा आता है किसी की बात नहीं सुनते, ये सिर्फ अपनी बात सुनते हैं। और इनका दिल बहुत ही साफ होता है, दिल में जो आता है साफ साफ बोल देते हैं। इसके कारण बहुत लोग इसको मुंहफट भी बोलते हैं। इनके अंदर आप लोग ईगो देख सकते हैं और थोड़ी सी ईगो इन पे रहती है, रहना भी चाहिए, बिकॉज ये लोग बहुत मेहनत करते हैं और बहुत ही साफ दिल के जो भी दिल में आता है ये लोग बोल देते हैं। लेकिन बाद में कभी कभी पछताते भी है, बिकॉज कभी कभी कोई बात दूसरों को नहीं कहनी चाहिए जो ये लोग गलती से कह लेते हैं। ये लोग दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं और इन लोगों के लिए दोस्ती बहुत ज़्यादा अहमियत रहती है। अगर किसी से एक बार दोस्ती कर लिया तो कर लिया, ज़िंदगी भर निभाते हैं। इन लोग सबसे ख़ास बात ये है कि ये लोग बहुत ही सोशल वर्कर है। अगर इनको घूमने जाना, इन लोग नेचर से बहुत ज़्यादा इन लोगों को प्यार होता है। अगर मैं इन लोगों के करियर के लेकर बात करूँ तो ये लोग करियर से लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस रहते हैं। काम और करियर से काम को लेकर कभी भी समझौता नहीं करते। और सबसे बढ़िया, ये लोग बहुत ज़्यादा बिजनेस इनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होते हैं। ये लोग बहुत ही रिस्क टेकिंग होते हैं, रिस्क लेना इनको बहुत ज़्यादा पसंद आता है, जिसके कारण ये लोग सफल भी होते हैं लाइफ में। अगर कोई काम इन लोग डिसाइड कर लिया तो कभी नहीं रुकते। इनके लिए ऐसा काम जो लीडरशिप से, और कभी कभी देखा गया है किसी लीडर के अंडर भी बहुत अच्छे से काम भी कर सकते हैं। इनके लिए गवर्नमेंट जॉब से ज़्यादा मैं कहूँगा बिज़नेस बहुत बढ़िया है। अगर आप कोई प्रोफेशन में जाना चाहते हैं वो भी आपके लिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि आप लोग बहुत कम लोग हैं जो किसी के अंडर काम कर सकते हैं। आप लोग खुद अगर कोई काम करते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है आप लोगों के लिए। मैं जो बोलूँगा, कोई भी प्रोफेशन ले लीजिए, कोई भी बिज़नेस आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि आप लोग रिस्क लेने से डरते नहीं। आप लोग को बहुत पसंद है और इसके कारण आप लोग बहुत भी सफल भी होते हैं। अगर मैं आप लोगों की लव लाइफ के बारे में बात करूँ, आप लोग बहुत ही स्मार्ट होते हैं, आकर्षण होते हैं, जिसके कारण बहुत लोग आपसे इंप्रेस भी हो जाते हैं और आपको प्यार करने के लिए ज़्यादा समय भी नहीं लगता। लेकिन आप लोग बहुत ही रोमांटिक होते हैं और थोड़े से फ्लर्टी किस्म के भी होते हैं, जिसके कारण थोड़ा सा समय लगता है और आप लोग बहुत ज़्यादा उन लोगों से ज़्यादा आकर्षण होते हैं जो लोग बहुत ही देखने में अच्छे होते हैं। तो लेकिन एक बार अगर आप लोग किसी अच्छे लड़का या लड़की को चुन लिया तो उसके साथ आप लोग ज़िंदगी बिताना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप लोगों की मैरिड दाम्पत्य जीवन बहुत बढ़िया रहता है, संतान सुख बहुत बढ़िया रहता है। छोटे मोटे झगड़े होते रहते हैं लेकिन वो बाद में सॉर्ट आउट हो जाते हैं, क्योंकि आपके ईगो के कारण। अगर आप लोग अपने ईगो के ऊपर कंट्रोल कर लिए तो बहुत बढ़िया रहेगा।
दोस्तों मैं वीडियो यहीं पर ख़त्म कर रहा हूँ। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद है लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। आप लोग मुझे फेसबुक ट्विटर व्हाट्सएप पे आसानी से फॉलो कर सकते हैं। अब मेरे नीचे लिंक दे दिया है, आप लोग वेबसाइट भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस तरह मेरी बाकी वीडियो भी देखते रहिए।